أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, السلام عليكم Students, اس سے پہلے جو ہم نے لیکچر ڈسکس کیا تھا وہ لیکچر نمبر 8 تھا لیکچر نمبر 8 کے اندر students ہم نے میری انسٹرومنٹ پڑھا تھا ٹھیک ہے کہ کیا ہوتے ہیں کون کون سے ہوتے ہیں آج اسی ٹاپک سے ریلیٹڈ ہے ایک اور انسٹرومنٹ ٹھیک ہے جو کہ ہے سکریو گیج دیکھیں بچے جس طرح کی شروع سے اگر میں ریویو کر کے آؤں تو ایک جو آپ کی میں نے کہا تھا کہ بک میجر کرنی ہے تو آپ جو ہے کیا میٹر رول یوز کر ہم نے کیا تھا ایک بک کی لمبائی معلوم کرنے کے لیے میٹر رول یوز کیا تھا ٹھیک ہے اس کے بعد اس سے زیادہ لمبائی معلوم کرنے کے لیے ہم نے میری ٹیپ یوز کی تھی ٹھیک ہے اس سے پھر یعنی کہ سمال لارج اور پھر بہت سمال ویلیو معلوم کرنے کے لیے جو ہم نے چیز استعمال کی تھی وہ کیا تھا ورنیئر کیلیپر جس نے ہمیں جو نا ملی میٹر میں میئر میٹ دی تھی اب تو اس سے بھی سمال میئر میٹ کرتی ہو اگر ٹھیک ہے جو ہم نے ورنیئر کیلیپر سے میئر میٹ کی تھی اس سے سمال اور زیادہ ایکوریٹ میئر میٹ ہم نے اگر کر لی ہو تو اس کے لیے ہم کیا یوز کرتے ہیں اس کے لیے بھی ہم بچوں ایک انسٹرومنٹ یوز کرتے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں سکریو گیج جس کو ہم کیا کہتے ہیں سکریو گیج ٹھیک ہے اب جو سکریو گیج ہوتا کیا ہے اٹ از میئر دا سمال اینڈ ایکوریٹ لینتھ گریٹر دین دا ورنیئر کیلیپر ٹھیک ہے کہ یہ ہمارے پاس کیا کرتا ہے بہت سمال میجرمنٹ کرتا ہے اور اتنی سمال کرتا ہے کہ ورنیئر کیلیپر سے زیادہ ٹھیک ہے ورنیئر کیلیپر سے زیادہ یعنی کہ اس سے مطلب ہوا کہ اگر ورنیئر کیلیپر سے زیادہ ایکوریٹ اور سمال اگر میجرمنٹ کرنی ہو تو پھر ہم کون سے انسٹرومنٹ استعمال کرتے ہیں تو وہ استعمال کرتے ہیں سکریو گیج ٹھیک ہے بچوں تو یہ آپ کے پاس یہ میں نے ڈائگرام بنائی ہے ڈائگرام کا ہم بعد میں ایکسپلین کرتے ہیں پہلے اس کی ڈیفینیشن کو دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس کیا ہوتا ہے سکریو گیج which measure the small length accurate than vernier caliper कि ऐसे इंस्ट्रूमेंट जो हमारे पास बच्चों क्या करते हैं स्मॉल लेंथ को मेजर करते हैं اور ایکوریٹ ایکوریٹ کا مطلب ہوتا ہے صحیح میئر کرتے ہیں اس سے بھی زیادہ صحیح میئر کرتے ہیں ورنیئر کیلیپر سے تو ایسے ہمارے پاس جو بھی انسٹرومنٹ ہیں جو ورنیئر کیلیپر سے زیادہ سمال اور زیادہ ایکوریٹ میئر کرتے ہیں ٹھیک ہے اس میئر کرنے والے انسٹرومنٹ کو کیا کہتے ہیں سکریو گیج تو اس کو بچوں اور بھی ایک نام دیا جاتا ہے میکرو ٹھیک ہے اس کو میکرو میٹر سکریو گیج بھی کہا جاتا ہے میکرو کا مطلب ہوتا ہے چھوٹا ٹھیک ہے سمجھ آئے بات تو جو ہم نے چھوٹی پہ میچ کر دیتے ہیں چھوٹی سے چھوٹی پہ میچ کر کے دیتے ہیں اس کو ہم کیا کہتے ہیں سکریو گیج کہتے ہیں ٹھیک ہے بچوں تو دیکھیں اس کی آسان ترین ڈیفینیشن ہے کہ ایسا انسٹرومنٹ جو ہمارے پاس سمال لینتھ کو میئر کرتا ہے سمال لینتھ کو میئر کرتا ہے اور کیا کرتا ہے کہ گریٹر دین ایکوریٹ سمال لینتھ ایکوریٹ دین ورنیئر کیلیپر کہ جو سمال لینتھ کو میئر کرتا ہے اور ایکوریٹلی میئرمنٹ کرتا ہے کس سے زیادہ ایکوریٹ کرتا ہے ورنیئر کیلیپر سے بھی زیادہ ایکوریٹ جو ہمارے پاس لینتھ کو میئرمنٹ کرتا ہے اور سمال اس سے بھی چھوٹی میش آپ اگر کرنا چاہیں تو جو ہمارے پاس کرتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے ہمارے پاس سکریو گیج اور اس کا دوسرا نام کیا ہے میکرو میٹر سکریو گیج مطلب بچوں دیکھو نا ہمارے پاس جو ورنیئر کیلیپر سے ہمارے پاس جو ریڈنگ آئی تھی جو اس کی لیسٹ کاؤنٹ تھی وہ 0.1 ملی میٹر تھی ٹھیک ہے یہ سکریو یہ ہمارے پاس کس کی تھی ورنیئر کیلیپر کی یہ کس کی بچوں تھی ورنیئر کیلیپر کی
वर्नियर कैलिपर 0.1 मिलीमीटर तक की मैच कर सकता था या 0.01 सेंटीमीटर की मैच कर सकता था। इतनी वो मतलब कम से कम वैल्यू इतनी मेजर कर सकता था। अब उससे भी ज्यादा हम अगर देखें कि इससे भी ज्यादा हमें अगर वैल्यू मेजर करनी पड़ जाए तो फिर हम क्या करेंगे, कौन सा ऐसा इंस्ट्रूमेंट यूज करेंगे, तो वो हमारे पास क्या है, स्क्रू गेज है। तो बच्चे इसका मतलब हुआ इससे भी कम, यानी कि मिली 0.1 है ना, तो 0.01 मिलीमीटर इस इतनी हमारे पास ये स्क्रू गेज हमें मैच देगा जो इसकी लीस्ट काउंट कहलाती है। तो जी बच्चा इसके बाद में इसकी लीस्ट काउंट निकालते हैं। तो अब बच्चों वर्नियर कैलिपर से ज्यादा ग्रेड मेजरमेंट के लिए हमारे पास इंस्ट्रूमेंट बन गया जिसका नाम हमने स्क्रू गेज रखा। अब देखिए जरा डायग्राम पे आए कि हम इसको मेजर इसके अंदर चीज को मेजर कैसे कर सकते हैं, इस कंस्ट्रक्शन क्या है जी, इसके अंदर क्या क्या लगा होता है, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। ठीक है बच्चों, तो देखिए आपके पास सबसे पहले ये एक यू शेप का मेटल फ्रेम है, इसको नाम क्या है इसका नाम, यू शेप का क्या है, एक मेटल फ्रेम है। ठीक है बच्चों, इसके अंदर एक क्या लगा हुआ है, स्पैंडल, और इस तरफ क्या लगा हुआ है, स्टड लगा हुआ है। अच्छा इस तरफ भाई बच्चों को देखिए, ये उसके ऊपर मेन स्केल है, ये इसके ऊपर क्या है, मेन स्केल। जिस तरह आपके पास वर्नियर कैलिपर की तरह दो स्केल थे, उस बच्चों कौन कौन सा स्केल था, मेन स्केल और वर्नियर स्केल। इसी तरह स्क्रू गेज के ऊपर भी दो स्केल होंगे, एक बच्चों कौन सा होगा, मेन स्केल ही होगा, ठीक है, और दूसरा क्या होगा, सर्कुलर स्केल, कौन सा होगा, सर्कुलर स्केल होगा। ठीक है बच्चों, ये डिफरेंट चीज आ गई इसमें, सर्कुलर स्केल, वर्नियर स्केल की जगह क्या आ गया, सर्कुलर स्केल आ गया। तो देखिए आपके पास मेन स्केल है, ठीक हो गया, और मेन स्केल में देखिए आपको जो लाइन नजर आ रही है हम कहते हैं इंडेक्स लाइन, कौन सी लाइन, इंडेक्स लाइन। ठीक है बच्चों, और उसके बाद आ गया सर्कुलर स्केल, कौन सा आ गया, सर्कुलर स्केल। बच्चे सर्कुलर स्केल के ऊपर हमारे पास कितनी नंबर ऑफ डिवीजन होती है, 100 नंबर ऑफ डिवीजन होती है, कितनी नंबर ऑफ डिवीजन होती है, 100 नंबर ऑफ डिवीजन होती है। आप अगर इसी तरह जरा आप हम जो है ना वर्नियर कैलिपर को देखें तो उसके ऊपर वर्नियर स्केल के ऊपर 10 नंबर ऑफ डिवीजन थी, तो आप जो हमारे पास इधर सर्कुलर स्केल है इसके ऊपर 100 नंबर ऑफ डिवीजन हो गई है। ठीक हो गया बच्चों, तो उसके बाद आगे जो सर्कुलर स्केल होगा उससे नेक्स्ट हमारे पास जैसे बना हुआ आपके पास, इसको हम कहते हैं थिंबल, क्या कहते हैं, थिंबल, और आखिर में लगा हुआ रैचेट, क्या लगा हुआ है, रैचेट। आप तो देखो जो हमारे पास नेक्स्ट है कि इनका काम क्या है, और ये लॉक लगा हुआ आप नजर आ रहे हैं लॉक, आप जो इनका क्या काम है, इसकी रीडिंग कैसे की जा सकती है, देखिए जरा ये जो आपको रैचेट नजर आ रहा है ना, ये जिस तरह एक स्क्रू नहीं होता, स्क्रू ये देखिए मार्कर का ये मतलब स्क्रू है, मैं इसको ऐसे गोल घुमाता जाऊंगा ना, ठीक है, जैसे जैसे इसको गोल घुमाता जाऊंगा ये जो सर्कुलर स्केल है ये इस तरह मूव करता जाएगा, ठीक है, और ये आगे इसके जो स्पैंडल लगा ना ये भी आगे इसके साथ मूव करेगा। ठीक हो गया बच्चों, जितना आप इसको घुमाएंगे जिस तरह है स्क्रू को आप इस तरह पीछे से ना उसको घुमाते हैं नट को उसको, तो वो आगे से इस तरह मूव करके बंद हो जाता है। ठीक है, बिल्कुल इसी तरह देखिए इस रैचेट को अंदर से घुमाएंगे ये मूव करेगा और क्या हो जाएगा, ये इसके साथ इस पैटर्न बाहर निकलता जाएगा, बाहर निकलता जाएगा, जितना आपको अंदर स्टे होगा जिस पैटर्न इतने बाहर निकलता जाएगा। ठीक है, और जितनी हमें जिस चीज का हमने जो लेंथ मालूम करते हैं स्मॉल लेंथ डायमीटर उस काम बच्चे इधर रखेंगे, इधर रखेंगे इस वजह से रैचेट को घुमाएंगे ये आगे मूव करेगा स्क्रू के सॉरी सर्कुलर स्केल जो मूव करेगा पार्ट नंबर से अगर इधर आ जाता है तो ये जो वापस स्पैंडल है ये मूव करके इधर आ जाएगा, फिर इस मॉनिटर का करेंगे एडजस्ट करेंगे, इधर क्या करेंगे इसको एडजस्ट आगे मूव करके इधर आ जाएगा। ठीक है बच्चों, तो इधर जब इसके मुताबिक पहुंचेगा तो हम इसको एडजस्ट जब कर लेंगे उसके बाद ये लॉक कर लेंगे। ठीक है, ये लॉक जब हो जाएगा उसके बाद ये मार्कर इधर उधर हिलेगा नहीं, लेकिन अगर आप लॉक नहीं करेंगे तो क्या होगा कि हो सकता है कि ये आपको स्पैंडल थोड़ा सा पीछे मूव कर ले आपकी सारी रीडिंग क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। ठीक है, अगर आपने इसको इधर रख के सेट करके इसको टाइट नहीं किया ये लॉक नहीं लगाया तो उसकी वजह से क्या होगा, उसी वजह होगा कि आपके पास जो जिसकी भी आप रीडिंग कर रहे हैं जिस चीज की, ठीक है, वो
क्या करेगा, वो बच्चों हिल जाएगा तो आपकी सारी किडनी खराब हो जाएगी, इसलिए जान इसको फिक्स करके लॉक कर देते हैं। ठीक हो गया। तो देखिए बच्चों दोबारा बता देता हूँ, आपके पास ये यू शेप का एक मेटल फ्रेम है, इसके ऊपर आपके पास ये मेन स्केल है, ये सर्कुलर स्केल है, ये थिम्बल आपके पास बने हुए है, ये रैचेट है। ठीक है। अच्छा अब होता क्या है बच्चों, इसके हम रीडिंग कैसे लेते हैं कि देखें हमारे पास मेन स्केल के ऊपर जो रीडिंग आपको जो इंटरेस्ट लाइन नजर आ रही है, ये इंटरेस्ट लाइन हमारे पास 1 मिलीमीटर तक की मैच दे सकती है। ये जो आपके पास छोटी छोटी ये वाली इंडेक्स लाइन नजर आ रही है, ये आपको 1 मिलीमीटर तक की पमैच दे सकती है, कि इसको हम कहते हैं जो दो लाइन के दरमियान का डिफरेंस है, या इसको एक लाइन को हम क्या कहते हैं कि जी मिलीमीटर, 1 मिलीमीटर तक का डिफरेंट है, इन दो लाइन के दरमियान कितना डिफरेंट है, 1 मिलीमीटर तक का डिफरेंट है। अब जो एक और बात बहुत इंपॉर्टेंट कि जो वर्नियर कैलिपर था, वर्नियर कैलिपर के ऊपर सेंटीमीटर में मार्किंग की गई थी, यानी कि जो लाइनें आपको नजर आ रही थी वो सेंटीमीटर में थी। जो आपके पास मेन स्केल के ऊपर स्क्रू गेज के अंदर मेन स्केल है, इसके ऊपर जो लाइनें आपको नजर आ रही है सर्कुलर के अंदर स्केल के ऊपर, वो मिलीमीटर में होगी। किस में होगी बच्चों, मिलीमीटर में होगी। तो देखिए किस को हम कहते हैं, ये आपके पास जो चीज है जो है पिच, ठीक है, पिच ऑफ स्क्रू गेज, इसको हम बच्चे क्या कहते हैं, पिच ऑफ स्क्रू गेज, जो इनके दरमियान कम से कम जो मेजरमेंट है, कम से कम जो फसल है, या मेन स्क्रू गेज के जो मेन स्केल है वो जो हमें कम से कम रीडिंग देता है वो हमने इधर लिख दिया है 1 मिलीमीटर, और इसमें हम कहते हैं पिच ऑफ स्क्रू गेज, ये हम स्क्रू जा सकता है, ठीक है, कि स्क्रू गेज की पिच कितनी होती है। ठीक हो गया बच्चों। उसके बाद जितने के ऊपर आ गया सर्कुलर स्केल, सर्कुलर स्केल के ऊपर जो सर्कुलर स्केल है इसके ऊपर बच्चों 100 नंबर ऑफ डिग्री होती है, ये सर्कुलर स्केल आ गया, ये सर्कुलर स्केल जो बच्चों था जी मूव पार के इधर आ गया, ठीक है, मूव पार के इधर आ गया। अब आपने क्या करना है कि जो आपकी ये इंडेक्स लाइन होगी मेन स्केल की इंडेक्स लाइन, उसको आपने देखना है ये जो जा रही है, ठीक है, और साथ आपने क्या करना है देखना है कि सर्कुलर स्केल में आपके पास जो लाइन है जिधर मेन स्केल की लाइन और आपके पास इंडेक्स लाइन, मेन स्केल की इंडेक्स लाइन और सर्कुलर स्केल की जो मेन लाइन है सर्कुलर जो स्केल है इसकी लाइन आपस में आपके पास मैच हो रही होगी, मिल रही होगी, उसको आप उसकी रीडिंग इस वो उसकी रीडिंग करेंगे। ठीक है, हो गया। कैसे आप ये गिनेंगे कि कितनी लाइन है, इन लाइनों को गिन के आपने क्या करना है, इधर जितनी रीडिंग आ रही है उसके ऊपर डिवाइड कर देना है। फिर सुनिए बच्चों, आपने क्या करना है कि इसको मूव करवाना है जिधर इस इंडेक्स लाइन, मेन स्केल की इंडेक्स लाइन, सर्कुलर स्केल की लाइन आपस में मिल जाएगी। ठीक है, समझ आ रही बात। तो अगर आप पास फॉर एग्जाम्पल सर्कुलर स्केल की लाइन 70 पे मिल रही है, इधर इसको मूव करा के 70 पे मिल रही है, ठीक है, और इधर आपके पास 5 है, आप इधर से गेंद की लाएंगे, समझ आ रही बात। तो जितना आपके पास रीडिंग आ रही है, ठीक हो गया, उसको आपने फॉर एग्जाम्पल 5 तक आती है, ठीक हो गया, या आपके पास 10 तक आती है, तो आप उसको जितनी सर्कुलर स्केल रीडिंग आ गई आप उस मेन स्केल वाली रीडिंग को सर्कुलर स्केल वाली रीडिंग के ऊपर डिवाइड कर देंगे। ठीक है, तो आपके पास क्या आ जाएगी, टोटल रीडिंग आ जाएगी कि इस मार्कर की मैंने अगर एग्जांपल दिए तो इसकी लेंथ कितनी है या इसका डायमीटर।
मीटर कितने हैं। ठीक है बच्चों, अब हम इसमें बात करते हैं लीस्ट काउंट की। तो लीस्ट काउंट का फॉर्मूला क्या होता है, स्क्रीन गेज की लीस्ट काउंट का फॉर्मूला होता है पिच ऑफ स्क्रीन गेज डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ डिवीजन ऑन सर्कुलर स्केल। ठीक है बच्चों, वर्नियर कैलिपर में क्या था कि मेन स्केल के ऊपर जो रीडिंग आ रही है वो और जो नंबर ऑफ डिवीजन है आपके पास वर्नियर स्केल में उनको हमने डिवाइड किया था। इधर हमने किस वर्नियर पिच ऑफ स्क्रू गेज कितनी पिच दी है, फॉर एग्जांपल 5 का है 0.5 मिलीमीटर, ठीक है 0.5 मिलीमीटर उसका 100 पिका कर देंगे डिवाइड कर देंगे। लेकिन अब इस काउंट को मालूम करने तो कम से कम कितनी कर रही है, ठीक है जब 5 मिलीमीटर है वो तो अलग बात है, अब हमने देखना है कि कम से कम कितनी रीडिंग है। तो वो कम से कम तो 1 थी, कम से कम कितनी रीडिंग थी 1 मिलीमीटर। तो पिच आपके पास आ गया 1 मिलीमीटर डिवाइडेड बाय 100। तो ये बच्चों आपके पास इसकी लीस्ट काउंट क्या आ जाएगी 0.01 मिलीमीटर। ये देखिए 0 की जगह 1 आ गया, इस 0 की जगह ऊपर कुछ नहीं था हमने 0 लगा दिया और 1 की जगह हमने क्या लगा दिया पॉइंट, हमारे पास क्या आ गया 0.01 मिलीमीटर। तो अगर आप इसको सेंटीमीटर में करें तो फर्दर फिर इसको आप इस मिलीमीटर को खत्म कर देंगे बच्चों। तो खत्म करने के बाद आप क्या करेंगे 100 फेस को जब मल्टीप्लाई करेंगे 100 करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा 0.001 सेंटीमीटर, 0.001 सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, अगर मिलीमीटर में लीस्ट काउंट पूछी जाए तो कैसी होती है 0.01 मिलीमीटर। ठीक है, और अगर लीस्ट काउंट पूछी जाए सेंटीमीटर में, सेंटीमीटर में तो फिर होती है 0.01 सेंटीमीटर। ठीक हो गया बच्चों, तो ये लीस्ट काउंट थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, ये पूछा जा सकता है। अब बच्चे इस काम देखते हैं, जिस तरह हमने वर्नियर कैलिपर की बात की थी, वर्नियर कैलिपर के अंदर भी हमारे पास क्या हुआ था, दो एरर आए थे पॉजिटिव और नेगेटिव 0 एरर। ठीक है, इसी तरह हमारे पास स्क्रू गेज के अंदर भी एरर आते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव। अब हम उसको डिस्कस करते हैं कि पॉजिटिव 0 एरर क्या होता है, नेगेटिव 0 एरर क्या होता है। ठीक है बच्चों, तो अगर आप एरर की बात करें तो एरर इसके अंदर भी दो किस्म के हैं बच्चों। ठीक है, एक हमारे पास कौन सा है पॉजिटिव एरर और दूसरा हमारे पास बच्चों कौन सा है नेगेटिव 0। मैं इसको जरा और तरीके से लिखता हूं तो आप इस तरह लिख लें एरर। ठीक है, अब बच्चे हम देखेंगे कि पॉजिटिव और नेगेटिव 0 एरर क्या होता है। ठीक हो गया, देखिए ये आपने दो लाइन ड्रा करनी है, उससे आगे ये आपके पास मेन स्केल जा रहा है फॉर एग्जाम्पल इस ऊपर ये मिल रहा है। ठीक है बच्चों, और इसकी ये ठीक है बच्चों, तो आप देखिए जरा अगर आपके पास ये इंडेक्स लाइन होती है या आपका इससे जुड़ा है मतलब इस मेन स्केल को शॉर्ट फॉर्म में जो है ना उसको शो कर दो। ठीक है, अगर आपके पास ये मेन स्केल का 0 है और ये सर्कुलर स्केल का 0 है,
नमाज कर देता हूं। ये आपके पास किस स्केल का जीरो है? सर्कुलर स्केल का जीरो है। और ये कौन सा जीरो है? मेन स्केल का जीरो है। ठीक है, अगर आपके पास जो सर्कुलर स्केल का जीरो है वो मेन स्केल के बिहाइंड यानी कि पीछे रह जाए, किधर रह जाए? पीछे, बिहाइंड द इंडेक्स लाइन। जो अगर आपके पास सर्कुलर स्केल का जीरो मेन स्केल के जीरो से पीछे रह जाए, ठीक है बच्चों, समझ आ रही बात? तो फिर आपके पास होता है पॉजिटिव जीरो एरर। कौन सा जीरो एरर होता है? पॉजिटिव जीरो एरर, बिहाइंड इंडेक्स लाइन। कि आपके पास जो इंडेक्स लाइन देखो, ये लाइन इंडेक्स लाइन बोल रहा है। अगर आपके पास जो सर्कुलर स्केल के जीरो है वो आपके पास इंडेक्स लाइन या मेन स्केल के जीरो से पीछे आ जाए, बिहाइंड और अगर आपके पास ये देखिए ना जी, आपके पास जीरो था और जी आपके पास जो जीरो है ये देखिए इसका जीरो है सर्कुलर स्केल का। अगर आपके पास सर्कुलर स्केल का जीरो मेन स्केल के जीरो से अबव चला जाए, किधर चला जाए? अबव, यानी कि इसको क्रॉस कर जाए, क्रॉस इंडेक्स लाइन। अगर आपके पास जी मतलब देखिए ना इतना सा है, ये जीरो नीचे है, ठीक है, ये वाला नीचे है और ये वाला देखिए ऊपर है, ये आपके पास फर्क आपको नजर आ रहा है, तो देखिए ये ऊपर लूप पर गया है, इधर लूप पर गया ऊपर की तरफ अबव। जहां हम कह सकते हैं कि अगर जीरो सर्कुलर स्केल के जीरो मेन स्केल के जीरो को क्रॉस कर जाए या इंडेक्स लाइन को क्रॉस कर जाए तो फिर आपके पास जीरो एरर होगा। जीरो एरर हो क्या कहलाएगा? नेगेटिव जीरो एरर। फिर बच्चे सुन रहे, अगर मेन सर्कुलर स्केल के जीरो मेन स्केल की जो इंडेक्स लाइन है उनके बिहाइंड रह जाए, यानी कि पीछे नीचे की तरफ इधर रह जाए तो पॉजिटिव जीरो एरर होगा। और अगर इनको क्रॉस कर जाए यानी कि जीरो वाला जीरो ऊपर चला जाए, फॉर एग्जांपल देखिए इधर मैं आ गया तो ये जीरो इधर आ गया, ठीक है, ऊपर की तरफ मूव कर गया, ठीक है, क्रॉस करने वाले इंडेक्स लाइन को देखो क्रॉस कर गया, तो फिर आपके पास कौन सा एरर होगा? नेगेटिव जीरो एरर। तो ये बच्चों आपके पास था पॉजिटिव और नेगेटिव जीरो एरर। जी आपके पास दो किस्म के एरर थे, ठीक है बच्चों। और ये सब्जू गेज है इसकी सारी ये कंसेप्शन। तो आप अगर टॉपिक नाम के लिए तैयार करेंगे तो आप सबसे पहले डेफिनेशन लिखेंगे, फिर इसकी कंस्ट्रक्शन की हेडिंग देंगे, फिर उसके अंदर सारा सारी डायग्राम बनाएंगे, फिर उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे, फिर उसकी लीस्ट काउंट पाएंगे, उसका फॉर्मूला क्या होता है, क्योंकि बच्चे फॉर्मूले से रिलेटेड न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आ सकते हैं, ठीक हो गया। अब देखिए जी हमारे पास सारे थे जो अनअमेजिंग इंस्ट्रूमेंट, ठीक हो गया बच्चों। नेक्स्ट जो हमारे पास है वो है मैस मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, ठीक हो गया।